मेरे प्यारे सागर जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। सागर जी हमसे एक वादा करो, हमें रुलाओगे नहीं। कि सागर जी हमसे एक वादा करो, हमें रुलाओगे नहीं। हालात जो भी हो हमें भुलाओगे नहीं। अपने आँखों में छुपा कर रखोगे हमको, कि अपने आँखों में छुपा कर रखोगे हमको, और फिर किसी को दिखाओगे नहीं।